गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज मेरे पास आई वीडियो बनता है इस साइड, इसका रिमोडलिंग डिटेल हो रहा है ऑटो के साइड का। तो गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, गाड़ी का कलर पेंट सब होके आ चुका है गाड़ी हमारा, और कुछ सामान फिट भी कर चुके हैं। और यहाँ पे कुछ रखा हुआ सामान। पेंट कैसा हुआ गाइस आप लोग बताइएगा। पेंट तो मतलब चला भी चलिए फिर फटाफट फिट करके आप लोग को दिखाते हैं गाइस।